नमस्कार, मैं आनंद। आप देख रहे हैं लाइट हाउस लाइव। अरुणाचल प्रदेश के कामले जिले के गेपेन में स्थित एक रेसिडेंटल स्कूल की बीते 12 अप्रैल को तेज बारिश और तूफान से हुई बुरी तरह प्रभावित। मिली जानकारी के अनुसार स्कूल ऑफिस बिल्डिंग, टीचर्स क्वार्टर, टेक्स्ट बुक स्टोर रूम और पावर सप्लाई भी हुई प्रभावित। काफी लोगों ने सीएम पेमा खांडू, एजुकेशन मिनिस्टर और जिले के डीएम से लगाई तत्काल इस पे ध्यान देने की गुहार। देखिए ये दृश्य। पूरा बारिश घुस गया, आंधी तूफान के कारण पूरा छत भी उड़ गया। किचन पूरा उड़ गया मेरा, ये आप देख सकता है। बहुत जोरदार से बर्फ के साथ आ गए, ये घर भी पूरा उड़ गया। ये देखिए, तो सोलर लिए भी क्लासरूम भी पूरा चला गया। हाँ, ये आप देख सकता है। अभी आंधी तूफान के बाद हमारे अध्यापक के रूम ऐसे हो गए। हाँ, और ये देखिए हालत पूरा, हम लोग के घर पूरा पुकरी बन गई। बच्चा लोग कैसे लग रहा है? हाँ, उन लोग बहुत अच्छा से बताए थे उन लोग। हम लोग तरस्की में बता। ये देखिए पूरा स्कूल का हालत देखिए, इस तरह हो गए। जंगल भी पूरा गिर गया। ये देखो, ये भी गिर गया। हम लोग बच गया तो। अभी के लिए इतना ही। धन्यवाद।